अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम मोहम्मद अवैस है, ब्रेटरा द ग्रेट। और मैं अभी आपको एक पेड़ दिखाने जा रहा हूँ जिस पे आड़ू लगते हैं। और ये आप सामने देख सकते हैं, एक आड़ू का बूटा है जो इस पे आड़ू लगते हैं। और ये फूल है, फूलों से इनसे फल बनता है। ये देख सकते हैं आप सामने। अभी मैं आपको तोड़ के टाली दिखाता हूँ, ये आप देख सकते हैं। और ये कम से कम 10-15 साल पुराना है।